मैं एकदम से उठी और मुझे लगा कि मुझे है ना कोई आवाज़ दे रहा है और मैं बाहर निकल के देखी तो पतिदेव जी बोल रहे थे कि मोटर चालू कर दे। मैं फटाफट मोटर चालू करके आई। है ना हमसे थोड़ा सा पहले उठ जाते हैं क्योंकि मैं ना थोड़ा लेट सोती हूँ तो लेट ही उठती हूँ। मेरे पतिदेव जी है ना इतनी बात समझते हैं कि बच्चे परेशान करते हैं तो वो भी मेरे को थोड़ा सा सोने देते हैं, बोलते नहीं कि उठ जाओ जाओ। यहाँ पे थोड़ा सा पक्का करा था ना, वहाँ पे मैंने थोड़ा पानी डाल दिया था क्योंकि ये है ना निकले नहीं। मैंने भी नहीं डाला था, मेरे हस्बैंड जी ने डाल दिया था यहाँ पे पानी मेरे उठने से पहले ही। ना मुझे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा है, इतनी थकान सी हो रही ना, सर में भी दर्द है। पास तो कोई दवाई भी नहीं। मैंने ना फटाफट घर का काम निपटाया और अभी 10 बज गए ये तो मैंने सोचा कि कुछ दवाई लेके आ जाऊं क्योंकि सर में ना बहुत तेज दर्द हो रहा है। अभी है ना मैं जा रही हूँ मेडिकल। प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजिए। राधे राधे।